200 का केबल ट्रे है, उसको हमको 90 डिग्री बनाना है 2 कट में। जैसे में हमको यहाँ से 700 ऊपर रखना है, 700 से बेंड मारना है। यहाँ पे मैंने 700 लिया ये। ओके फ्रेंड, सबसे पहले 700 जहाँ से रहेगा वहाँ से 159 लेंगे यहाँ पे फ्रेंड, यहाँ पे 159 लेंगे। ओके फ्रेंड, जैसे 10, 20, 30, 40, 50, ये आपको 959 हो गया। ओके फ्रेंड, आपको क्या है फ्रेंड, इस लोकेशन से 700 से लेकर यहाँ पे 59 आएगा, 159 नापेंगे। उसके बाद हमको 50 mm 100 mm जितना लेना है ले लेंगे फ्रेंड। उसके बाद यहाँ से आपको हम जैसे हम 50 mm लिए हैं। ओके फ्रेंड, देखिए जैसे मैं यहाँ पे 50 mm लिया हूँ, देखिए फ्रेंड यहाँ पे रखा हूँ, यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे देखिए ये 50 mm। ओके फ्रेंड, अब 50 mm ये जो मार्क हो रहा है ये 50 mm का है। उसके बाद यहाँ से लेंगे ये जो 50 mm लिए हैं, ये लास्ट वाला पोजीशन से लेंगे, फिर 159, फिर 159। ओके फ्रेंड, उसके बाद फ्रेंड जो हम 159 लिए हैं यहाँ से यहाँ, इसकी मिडिल सेंटर निकालेंगे। इसकी मिडिल सेंटर हम निकालेंगे तो हमारे पास बचेगा क्या, उसका हाफ निकालेंगे, दोनों का हाफ। 159 का हाफ मैंने 80 लिया। अब इधर भी 80 नापेंगे, इस साइड, इस लोकेशन पे भी, यहाँ से लास्ट वाला पोजीशन से यहाँ पे 80 लेंगे। ओके फ्रेंड, 80 ले लिया। अब उसके बाद दूसरा वाला जो 159 का है उसका भी हम 80 लेंगे। ओके फ्रेंड, जैसे मैंने यहाँ पे देखिए 80 ले लिया। अब यहाँ भी 80 लेंगे, इस साइड भी देखिए फ्रेंड, यहाँ 80 आ गया। ओके फ्रेंड, उसके बाद क्या करेंगे, जो हम 159 का जो हाफ किए हैं, जो 159 का हाफ किए हैं उसको हम क्या करेंगे, एकदम सीधा स्ट्रेट ले लेंगे। अब हमको रहा कि घुमाना किस साइड में है, किस लोकेशन में हमको बेंड मारना है। चलिए मैं आपको वो बताता हूँ। चलिए मैं बता रहा हूँ, जो 700 मैं लिया हूँ, ये वाला लोकेशन, यहाँ से यहाँ तक जो मैं 700 लिया हूँ, उसको हमको क्या करना है, हमको घुमाना है, उसी को घुमाना है। ये जो इधर इतना बड़ा है इसको हमको स्ट्रेट रखना है लंबा में। तो मैं 700 वाला को घुमाऊंगा जिधर मुझे चाहिए। तो मैं सबसे पहले इस वाले लोकेशन से लेकर इस वाले लोकेशन पे हम क्रॉस मार्क मारेंगे। चलो ओके फ्रेंड, चलिए क्रॉस मार्क मारते हैं हम यहाँ लास्ट वाले कॉर्नर पर पकड़ कर। अब फिर इस कॉर्नर से अब इस कॉर्नर पर लेंगे, जो 50 mm का जो हम लास्ट वाला कॉर्नर रखे हैं। ओके फ्रेंड, इस वाले कॉर्नर पे हम लेते हैं, देखिए ओके फ्रेंड। अब जो ये दोनों 50 का जो हम लोग बीच में है, ओके फ्रेंड, अब इस वाले कॉर्नर पे जैसे मैं, हमको कट निकालना है क्या, ये वाला, ये हमको निकाल देना है बाहर। अब हमको यहाँ से लेंगे, यहाँ से यहाँ तक। ओके फ्रेंड, चलिए यहाँ से मैंने यहाँ लिया, देखिए फ्रेंड, हाँ अब फिर इस वाले से अब इस कॉर्नर पे लूँगा, ये जो लास्ट वाला है। ओके देखिए, अब इसको क्या करेंगे, इसको ऐसे पलट देंगे। पलटने के बाद फ्रेंड ये वाला मार्क सीधा मारेंगे इसे। ओके फ्रेंड, ये वाला मार्क सीधा मारेंगे, फिर ये वाला मार्क सीधा मारेंगे, फिर ये 50 वाला हम लोग का मार्क है वो हम लोग क्रॉस हो रहा है। हाँ चलो सही है, हाँ ओके फ्रेंड। अब ये वाला जो लास्ट वाला बच्चा, हम इसको भी हम
मार सीधा स्ट्रेट कर लेंगे। ओके, अब इसको मैं काटता हूँ। ओके फ्रेंड, मैं कटिंग करा रहा हूँ, देखिए। ओके फ्रेंड, एक कटिंग हो गया, मैं इसको अब बेंड मार करता हूँ। चलिए करता हूँ। चलिए फ्रेंड, मैं बेंड करता हूँ, देखिए। देखिए बेंड हो गया, ये देखिए आपको 90 डिग्री। ओके फ्रेंड, देखिए मैं घुमा कर दिखा दे रहा हूँ। देखिए फ्रेंड 90 डिग्री ये बन गया। ओके फ्रेंड, अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी दबा दें।